रुको जरा। चिकन लेग पीस, ओ भाईजान, चिकन लेग पीस, चिकन लेग 10 रुपए का चिकन दो ना। 10 रुपए का? हाँ, अरे बहुत दिन हुआ भाई, चिकन नहीं खाया हूँ, आज बिरयानी बना के खाऊंगा। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। ये ले। ये क्या है, इतना सा? अबे 10 रुपए में क्या तेरे को पूरा मुर्गा दूं?